हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि आप सबको ये मेरा ब्लॉग पसंद आएगा। तो अभी बजे है सुबह के 6 और बहुत ठंड है इधर। और आज मैं जाने वाला हूँ सिलीगुड़ी। बहुत दिन हो गया था मैं ब्लॉग शुरू नहीं किया था, तो आज फिर शुरू कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि मेरा ब्लॉग पसंद आएगा आप लोगों को। तो अभी मैं जा रहा हूँ रेडी होने, आप लोग बने रहे मेरे साथ। तो गाइस अभी हम पहुँच गए इधर, भैया पिक करने आया है, वो पहुँच गए। तो गाइस हम लोग अभी मदारी पहुँच गए हैं। थोड़ी देर और जाना है, अभी 2-3 घंटे तक। भैया तो गाइस अभी हम लोग कुछ खाने के लिए रुके होटल में। देखते हैं क्या खाने को मिलता है। बहुत भूख लग रहा है, तो आधा रास्ता में हम लोग रुका है। अभी भी बहुत टाइम है जाने के लिए उधर। खाने के लिए चाउमीन खाएंगे अभी हम लोग यहाँ पे। यहाँ बना रहा है, देख सकते हैं। चाउमीन
सेबुक पहुँच गए हैं। अभी थोड़ा रेस्ट लेंगे इधर। अभी आपको दिखाएंगे कोरोनेशन ब्रिज का। अभी थोड़ा सिनेमेटिक वीडियो लेते हैं इधर। क्या मस्त प्लेस है। एक तरफ सिलीगुड़ी जाने का रास्ता है, एक तरफ दार्जिलिंग सिटी है। तो गाइस अभी हम लोग फोटोशूट कर रहे हैं इधर कोरोनेशन ब्रिज में, और थोड़ा सिनेमेटिक वीडियो लेंगे। उसके बाद इधर से जाएंगे सिलीगुड़ी बागडोगरा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बहुत नदी है, यहाँ से गिरने से लाश भी नहीं मिलेगा। बंदर भी बहुत है यहाँ पे। बहुत बंदर है इधर। ये देखो 2 बंदर। तो अभी हम लोग सेबुक से निकल चुके हैं और 1 घंटा जैसा लगेगा शायद। तो गाइस अभी हम लोग पहुंच गए हैं सिलीगुड़ी। यहाँ पे देख सकते हैं इधर बस स्टैंड है, बस स्टैंड। इधर आगे जंक्शन। अभी दीदी को ढूंढ रहे हैं हम लोग, कहाँ गया। आएगा अभी इधर ही, बस स्टैंड बोला था। कहाँ है अभी फोन करते पूछ लेना पड़ेगा। अभी आए हैं बस स्टैंड दीदी से मीट करने। देखते जाओ। पेड़ जा रहे हैं, बाइक को रख दिया। नाइट का नज़ारा, रात का नज़ारा सिलीगुड़ी का। अभी हम लोग जा रहे हैं रूम की तरफ। बहुत घूम लिया। अरे ना थोड़ी सी नजर, बहुत घूम लिया सिलीगुड़ी। अभी जा रहे हैं रूम की तरफ। खाना वाना सब हो गया। अभी जाएंगे रूम। दोस्त का रूम है, उधर रुकेंगे आज। भैया है साथ में। आ चुके रात के बज के 11। अभी हम करेंगे डिनर। ये रहा रोटी, ये रहा चिकन।